ब्लू इकोनॉमिक भारत का पहला मानवयुक्त प्रोजेक्ट है समुद्रयान, जो कि 6000 मीटर की गहराई में 3 भारतीयों को ले जाएगी पनडुब्बी। अमेरिका, चीन जैसे विकसित देश गहरे समुद्र की दुनिया को नई अर्थव्यवस्था बना रहे हैं। अब भारत भी इसी राह पर है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय में केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू ने गुरुवार को राज्यसभा में बताया कि भारत अपने पहले महासागर मिशन समुद्रयान के तहत मानव युक्त पनडुब्बी को गहरे समुद्र में भेजने जा रहा है। मत्स्य 6000 नामक ये पनडुब्बी बनकर तैयार है। इसके पहले चरण के परीक्षण मार्च 2024 तक पूरे हो जाएंगे। 2026 तक ये 3 भारतीयों को महासागर में 6000 मीटर की गहराई में ले जाएगी। 5 साल के इस मिशन की तैयारी पूरी हो गई है। डीप ओशियन मिशन क्या है? केंद्र सरकार की ब्लू इकोनॉमिक पहल के तहत यह मिशन जून 2021 में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने शुरू किया था। इस पर 5 साल में 4077 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं। समुद्रयान इसी का हिस्सा है। ब्लू इकोनॉमिक अहम क्यों है? देश की जीडीपी का लगभग 4% हिस्सा इससे जुड़ा है। ये 95% व्यापार में मददगार रहेगा। 7517 किलोमीटर लंबी पनडुब्बी तट रेखा से 9 राज्यों से 1382 द्वीप जुड़े हैं। देश की 30% आबादी समुद्र पर निर्भर है। मत्स्य 6000 इंसानों के लिए कितनी सुरक्षित है, इसका भी अनुमान लगाया जा रहा है। सामान्य ऑपरेशन में ये 12 घंटे तीनों यात्रियों को साथ 6000 मीटर की गहराई में रहेगी। इमरजेंसी में 96 घंटे तक काम करेगी। इतनी गहराई में जाने का उद्देश्य आखिर भारत क्यों बना रहा है? आर्थिक वृद्धि, रोजगार सृजन के लिए समुद्री संसाधन का उपयोग करना और खोजना। तीनों यात्री क्या करेंगे? ये कुछ अहम सवाल हैं जो लोगों के इस महाद्वीप जो इस मत्स्य 6000 से कुछ जुड़े हुए हैं। गहरे समुद्र के दुर्लभ खनिज संसाधनों की खोज करेंगे और पृथ्वी पर उसकी फोटो एवं दृश्यों का अनुमान लगाएंगे कि समुद्र की गहराई में कितने ऐसे जीव हैं जो कि अनदेखे हैं या जिन्हें अभी तक जिनकी खोज नहीं की गई है। कितनी प्रजातियां हैं जो इन पर काम करेगी और भारत को विश्व में आगे और लेकर जाएगी। कैसी है मत्स्य 6000? इसका भी आपको बता दें, 2.1 मीटर व्यास वाली टाइटेनियम से बनी गोलाकार पनडुब्बी है, जिसे चेन्नई में राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्था ने बनाया है। इसमें 12 कैमरे रहेंगे। समुद्र तल से उठने वाली भूमिकीय तरंगों को पकड़ने की क्षमता है। रेडार इसके अंदर बहुत आधुनिक रूप से लगाया गया है। गहरे समुद्र में 5वां सबसे ताकतवर देश होगा भारत। अभी अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान और चीन के पास ही गहरे समुद्रीय मिशन के लिए विशेष टेक्नोलॉजी और संसाधन। अब तक चीन की पनडुब्बी फैंडोज 11000 मीटर गहराई में गोता लगा चुकी है। इसने 2021 में ये काम कर दिखाया था। जून 2023 में अरबपतियों को गहरे समुद्र में टाइटैनिक जहाज का मलबा दिखाने ले गई टाइटन पनडुब्बी 4000 मीटर गहराई में हादसे का शिकार हुई। अब ये बड़ी ही उन्नति का काम होगा भारत के लिए, जो कि भारत को पूरे विश्व में उसकी पहचान को बनाकर देगा और एक नए स्तर पर व्यापार में भी उन्नति करेगा।